मेरे हुस्न पर मरने वाली अब भी एक शहजादी है, उसके आगे अपनी बीबी लगती मुझको दादी है। हास्य व्यंग का एक प्रख्यात नाम अनिल बेधड़क जी हमारे मध्य हैं। आइए उनकी कविताओं का रसास्वादन करते हैं। वो इतने बेधड़क हैं कि एक बार रात के लगभग 12 या 1 बजे उनकी श्रीमती जी का कॉल आया तो उनकी आंख खुल गई। उन्होंने फ़ोन को उठाया, डिस्प्ले पर देखा, उस पर लिखा था ब्यूटीफुल। तो ये एकदम गुस्से में आ गए। श्रीमती जी को फौरन जगाया कि ये रात में किसका कॉल आ रहा है, इस पर ब्यूटीफुल लिखा है। अब वो भी एकदम जगी। उन्होंने देखा कि अरे इस उम्र में मुझे कौन ब्यूटीफुल कहेगा। फिर उन्होंने अचानक से फ़ोन देखा, अपने हाथ में लिया और इन्होंने गुस्से में झुझलाकर इन्हें रिप्लाई दिया कि मोबाइल फ़ोन को चश्मा लगा कर देखा करो, ये ब्यूटीफुल नहीं बैटरी फुल लिखा है। तो ऐसी बेधड़क बातें कहने वाले हमारे मध्य दादा अनिल बेधड़क जी हैं। आइए पूरे उत्साह से, पूरी उमंग से सुनते हैं। जोरदार तालियां बजाकर उन्हें आमंत्रित कीजिए। अनिल बेधड़क जी। सब बయ్యాर मुँह पे मरे मेरो ऐसो रूप, सब बయ్యాर मुँह पे मरे मेरो ऐसो रूप, जैसे ढलते सांझ की होए रुपैली धूप। क्या बात है। ढलते सांझ की होए रुपैली धूप, मेरे हुस्न पर मरने वाली अब भी एक शहजादी है, उसके आगे अपनी बीबी लगती मुझको दादी है। मेरे हुस्न पर मरने वाली अब भी एक शहजादी है, उसके आगे अपनी बीबी लगती मुझको दादी है। मुझ पे उंगली कौन उठाए, मुझ पे उंगली कौन उठाए, किसकी सामत आई है। खाकी वर्दी मेरी चेली, मेरी वर्दी खादी है। मेरे हुस्न पर मरने वाली अब भी एक शहजादी है। क्या बात है, क्या बात है। घनी छाओं से बिछुड़ा तो भटक जाऊंगा, इस घनी छाओं से बिछुड़ा तो भटक जाऊंगा, बन के डींगर तेरी जुल्फों में लटक जाऊंगा। बन के डींगर तेरी जुल्फों में लटक जाऊंगा, भिन्न भिनाते तेरे रूप पे मच्छर जितने, भिन्न भिनाते तेरे रूप पे मच्छर जितने, छपकली बन के उन्हें पल में गटक जाऊंगा। इस घनी छाओं से बिछुड़ा तो भटक जाऊंगा, काजल लगा के छम्मो मटकती जरूर है, काजल लगा के छम्मो मटकती जरूर है, ये बात दुश्मन को खटकती जरूर है। काजल लगा के छम्मो मटकती जरूर है, ये बात दुश्मन को खटकती जरूर है। चप्पल हो पेरिस की बाटा या बम्पी की, चप्पल हो पेरिस की बाटा या बम्पी की, गंजे की चांद पे वो रपटती जरूर है। गंजे की चांद पे वो रपटती जरूर है। मच्छर मुझे समझते हैं तेरे शहर के लोग, मच्छर मुझे समझते हैं तेरे शहर के लोग, डेंगू से फिर भी डरते हैं तेरे शहर के लोग, डेंगू से फिर भी डरते हैं तेरे शहर के लोग। चाटा है मेरे गाल को बिल्ली ने रात भर, अच्छा चाटा है मेरे गाल को बिल्ली ने रात भर, गालों को मेरे चखते हैं तेरे शहर के लोग, गालों को मेरे चखते हैं तेरे शहर के लोग। एक दिन मेरी धार में पातानी ने मुझसे गुस्से में कह दिया, बेधड़का जी तुम अगले जन्म में गधा बनोगे।
जन्म में गधा बनोगे। इतनी बात सुन हम बड़े चिंतित हुए। अपनी शंका को मिटाने के लिए ज्योतिषी जी के पास गए। ज्योतिषी जी से बोले, पंडित जी मैं अगले जन्म में गधा बनूंगा, मैं अगले जन्म में गधा बनूंगा। पंडित जी बोले, भाग्य का लेखा ताले नहीं टलता। अच्छा। एक ही जन्म बार बार नहीं मिलता। एक ही जन्म बार बार नहीं मिलता। रात को ठीक 12 बजे मैंने अपने कमरे की खोली खिड़की, तभी एक बंदर ने दही मोकू घुड़की। रात को ठीक 12 बजे मैंने अपने कमरे की खोली खिड़की, तभी एक बंदर ने दी मुझे घुड़की। मैं तो बुरी तरह डर गया, पछाड़ खा के गिर गया। मेरी पत्नी ने समझा कि मैं तो मर गया। मेरी पत्नी ने समझा कि मैं तो मर गया। बाने मोकू बुरी तरह झकझोरो, फिर एक लोटा पानी मेरे ऊपर डालते हुए बोली, बेधड़क जी क्या तुम जिंदा हो? क्या तुम जिंदा हो? वैसे बड़े सूरमा बनतो, जरा सी बंदर घुड़की से डरतो। मैंने तो सोची त्यारो है गो काम, अब मोकू करनो पड़े ओ कछ अपनो दूजो इंतजाम। अब मोकू करनो पड़ेगो कछ अपनो दूजो इंतजाम। बलराम जी त्याईसु बारात मोकू अपनी पत्नी से मिलो बहुतेरो प्यार। वो बंदर नहीं हतो मेरी पत्नी को पूर्व जन्म को डॉट डॉट। मेरे और मैं तब भई दोहों की बरसात। मेरे और मैं तब भई दोहों की बरसात। बीबी जब पियर गई रो रो काटी रात। बीबी जब पियर गई रो रो काटी रात। सब मच्छर बापे फिदा। अच्छा। सब मच्छर बापे फिदा। एक ना आवे पास। मेरी पत्नी रात में पोते ओडोमास। मेरी पत्नी रात में पोते ओडोमास। मैं बीबी का गुलाम हूं यारो प्रेमी जी। मैं बीबी का गुलाम हूं यारो, इसीलिए मुफ्त में बदनाम हूं यारो। मैं बीबी का गुलाम हूं यारो, इसीलिए मुफ्त में बदनाम हूं यारो। मुझसे जलते हैं सारे जमाने वाले, क्योंकि मैं अपनी सीता का राम हूं प्यारे। मैं अपनी सीता का राम हूं प्यारे। हुस्न के नखरे उठाया कीजिए, पांव बीबी के दबाया कीजिए। क्या बात है, सीख लो पंडा जी। हुस्न के नखरे उठाया कीजिए, पांव बीबी के दबाया कीजिए। प्यार में बढ़ जाए गर बेताबियां,